इसे देखिए, इसे कहते हैं ह्यूमिंग बर्ड। ये दुनिया का सबसे छोटे पक्षी में से एक है। इसकी हाइट सिर्फ 2 से 2.5 इंच होती है और ये आगे पीछे दोनों तरफ से उड़ सकती है। इस पक्षी की खासियत ये है कि ये हेलीकॉप्टर की तरह एक ही जगह पर काफी लंबे समय तक उड़ सकती है। और ये प्यारी सी पक्षी कीड़े मकोड़े नहीं खाती, बल्कि तितलियों की तरह फूलों का रस पीती है। अगर तुम्हें इस प्यारी सी पक्षी का फैक्ट पसंद आया होगा तो ऐसे और फैक्ट्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब।